पहली कहानी, कुत्ते की हिम्मत और बल्ली का एहसान। एक खूबसूरत दिन था और गली में एक छोटा सा कुत्ता अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था। अचानक उसकी नज़र एक बल्ली पर पड़ी जो सड़क पर बेहोश पड़ी थी। कुत्ते ने फौरन उसकी तरफ दौड़कर उसका हाल पूछा। बल्ली ने बेमुश्किल आंखें खोले और कहा, मुझे एक ट्रक ने टक्कर मार दी है, मुझे बचाओ। कुत्ते ने बल्ली को अपने पीछे उठाया और करीब के दरख्त के नीचे ले जाकर उसकी मदद की। इसने बल्ली को पानी पिलाया और जब वो थोड़ी बेहतर हुई तो उसने बल्ली को अपने घर तक पहुंचाया। अगर कहानी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें।